नमः शिवाय। मैं ज्योतिषाचार्य और लेखक प्रोफेसर रुद्रप्रसन्न महापात्र भुवनेश्वर उड़ीसा से बोल रहा हूँ। आपको पता ही होगा, मेरा जो किताब है गोल्डन रूल्स ऑफ मेडिकल एस्ट्रोलॉजी, वो फ्लिपकार्ट में मिलने लगा है। उसके तहत मैं कुछ वीडियो मेडिकल एस्ट्रोलॉजी के ऊपर बना रहा हूँ। हालांकि वो किताब अंग्रेजी में है, आप लोगों की जानकारी के लिए। ये भी आग्रह करता हूँ कि जो लोग हिंदी समझते हैं वो अंग्रेजी भी समझना शुरू कीजिए, उससे आपका ही ज्ञान का वर्धन होगा। कुछ बड़ी बात नहीं है, आपको लिखने के लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, पढ़ने के लिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन अंग्रेजी तो आप समझ ही सकते हैं ना, सुन के। क्योंकि अब तक भी ऑफिशियल लैंग्वेज है अंग्रेजी, और आपका जो विश्व में जो चर्चा हो रहा है ज्योतिष के ऊपर, आपको आप समझ सकते हैं उसको। हालांकि आप राष्ट्रभाषा को बहुत सम्मान कीजिए, जितने अच्छे भाषा जानेंगे आपका ही ज्ञानवर्धन होगा। तो कृपया मुझे ये रिक्वेस्ट बार बार मत कीजिए कि सर आप हिंदी में वीडियो बनाइए। मैं अंग्रेजी, हिंदी और अपना ओन लैंग्वेज उड़िया में बनाता रहता हूँ। हालांकि ज़्यादातर अंग्रेजी में बनाता हूँ, क्योंकि उसमें थोड़ा व्यूअर्स ज़्यादा हैं और रीच भी थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहता है। चलिए आज चर्चा करते हैं खांसी के ऊपर। आप बोलेंगे कि सर ये क्या टॉपिक हुआ। हाँ, मेडिकल एस्ट्रोलॉजी के तहत खांसी जो है उसको थोड़ा डिटेक्ट करना तकलीफ है। कैसे है मैं बता रहा हूँ। देखिए, पहले अगर आपको खांसी हो रहा है तो वो दो तरह का हो सकता है। एक हो सकता है कि आपका थ्रोट इन्फेक्शन, और एक का हो सकता है आपका चेस्ट इन्फेक्शन। यहाँ पे चेस्ट में बोल रहा हूँ लंग्स को। एक ही हुआ थ्रोट और एक हो गया लंग्स। जो लोग स्मोकिंग वगैरह करते रहते हैं उनका थ्रोट इन्फेक्शन का ज़्यादा चांस है। हालांकि लंग्स भी है, लंग्स तो जरूर है ही है, लेकिन इमीडिएटली अगर वो थोड़ा हिचकिचाहट रहता है तो वो इसके लिए रहता है। अगर वो ऐसे खांसते रहते हैं तो उनका आप ये भी बोल सकते हैं। लेकिन अगर कोई उससे भी पीड़ित नहीं है तो भी उसका अगर थ्रोट इन्फेक्शन हो रहा है किसी भी कारण से, तो वो भी खांसी हो सकता है। सो यहाँ पे थ्रोट अगर आ रहा था तो आपको जातक में जो सेकंड हाउस है और दूसरा भाव, उसको देखना पड़ेगा। अगर चेस्ट आ रहा है तो आपको तीसरा, कुछ हद तक चौथा भी देखना पड़ेगा। तो खांसी एक एक्सटर्नल रीजन से, जैसे स्मोकिंग हो गया, एयर पोल्यूशन हो गया, उससे भी हो सकता है। लेकिन अगर खांसी जुकाम से हो रहा है, तो सर्दी से हो रहा है, तो जैसे यहाँ पे आपका इन्फेक्शन हो गया चेस्ट में, कफ वगैरह, तो फिर आप खांस रहे। तो वो क्या पोल्यूशन के वगैरह ऐसे है? नहीं है। और उस खांसी को हम कहाँ से देखें? चतुर्थ भाव से देखना चाहिए, क्योंकि लॉन्ग्स आ गया। तो आप पहले आपको देखना पड़ेगा कि खांसी जो है वो किस वजह से हो रहा है। आपका जो लॉन्ग्स है, फुसफुस है, उसका कारक जो है वो बुध है। जातक में अगर राहु बुद्धि के साथ युक्त होकर लगन में बैठा हो या चंद्र लग्न में बैठा हो, तो वो आदमी थोड़ा बहुत धूम्रपान की तरफ आकृष्ट रहेगा, और हो सकता है कि उसका चेस्ट में प्रॉब्लम हो। लेकिन अगर वहीं पे, जैसे मैं पहले भी बोल चुका हूँ, चंद्रमा दूषित हो, जल राशि में हो, सूर्य दूषित हो, इतना सडबल नहीं हो, तो आपका उसके साथ बुध भी दूषित होना चाहिए, तब जाकर आपको खांसी होगा। और चतुर्थ भाव में षष्ठ से बैठा हो या चतुर्थ भाव की नवांश में षष्ठ गया हो, तब जाके आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि आपको सर्दी के वजह से खांसी होगा, और ये सारा जीवन आपको पीड़ित रखेगा। लेकिन अगर इस सब कंडीशन में एक दो कंडीशन फुलफिल नहीं हो रहे हैं, तब आप बोलना चाहिए कि
आपको खांसी होगा लेकिन इतना तकलीफ नहीं देगा। लेकिन पहले देख लीजिए, अगर वहीं पे वो पॉल्यूशन वगैरह या धूम्रपान के जुड़ा हुआ खांसी है या कभी-कभी गुटखा खाने से भी यहाँ पे इन्फेक्शन हो जाता है, तो आप द्वितीय भाव को देखिएगा। अगर द्वितीय भाव में षष्ठस बैठा है, तो ये खांसी लगा रहेगा जीवन भर। अगर द्वितीय भाव का स्वामी बहुत दुर्बल है या षष्ठ या अष्टम के नवांश में गया है, तो ये खांसी लगा रहेगा। लग्न में राहु और द्वितीयस का पीड़ित होना, ये जताता है कि आपको इन्फेक्शन हो सकता है। ये सब नशा पानी से और खांसी भी। कुछ लोग आप देखे होंगे, अगर वो परेशान हो जाते हैं तो उनको हिचकी आता है। किसी किसी केस में खांसी भी आता है। ऐसे कर लेते हैं वो, अगर वो परेशान हो जा रहे हैं तो यहाँ पे फिर आ जा रहा है एंजाइटी। और एंजाइटी कौन सा प्लैनेट है? मून। चंद्रमा राहु के साथ रहा है। चंद्रमा और राहु दोनों एक ही नवांश में गए हैं। चंद्रमा जातक में बहुत ही दुर्बल है। तो हम या नीच की राशि वृश्चिक राशि में है, फिर आप बोल सकते हैं उनका एंजाइटी इशू है, जिसके हिसाब से हिचकी या खांसी आता है। यहाँ पे मैं ज़्यादा सेग्रीगेट नहीं कर रहा हूँ। अगर तो आप बोलेंगे कि हमें हिचकी आ रहा है, तो वो गैस के बगैर अगर हिचकी आ रहा है तो वो डिफरेंट है, वो एंजाइटी के बगैर आ रहा है तो डिफरेंट है। चलिए पहले उसके बाद पहले ये समझ लेते हैं, बाद में कभी उसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो अगर कोई आदमी का द्वितीय भाव, उसका स्वामी वहाँ पे राहु, तो जाके उसका थ्रोट इन्फेक्शन के तरह खांसी होगा। लेकिन अगर चेस्ट इन्फेक्शन से खांसी हो रहा है तो उसका चतुर्थ भाव कुछ हद तक तृतीय भाव और बुध पीड़ित होना चाहिए। दमे की वजह से अगर किसी को खांसी हो रहा है तो वहाँ पे इम्यूनिटी प्रॉब्लम आ गया, तो सूर्य को वहाँ पे देखना पड़ेगा। अब देखिए कितना कंडीशन में आपको बता रहा हूँ। अगर ये सब आप मिला के देखेंगे तो जाके आप समझ पाएंगे कि इस आदमी को खांसी सारा जीवन लगा रहेगा। खांसी से कुछ ज़्यादातर तकलीफ होगा नहीं। वहीं पे राहु अगर चतुर्थ भाव में है या तृतीय भाव में है तो, और उसका स्वामी पीड़ित है, बुध पीड़ित है, सूर्य भी पीड़ित है, तो आपको अगर खांसी हो रहा है तो वो आपको कैंसर तक ले जा सकता है। यहाँ पे मैं आपको डरा नहीं सकता। तो ये है खांसी। तो कैसे होता है चिकित्सा ज्योतिष, आपको समझना पड़ेगा कि कौन सा रोग का कैसा लक्षण होता है और वो क्यों होता है। इसलिए बोलता हूँ कि चिकित्सा ज्योतिष को समझने के लिए आपको थोड़ा बहुत मेडिकल नॉलेज होना चाहिए, सिर्फ बायोलॉजी नहीं। इसको बोलता हूँ मैं ह्यूमन बायोलॉजी और एपिडेमियोलॉजी। माफ़ कीजिएगा, उसको हिंदी मुझे पता नहीं। जो शरीर का विज्ञान होता है और जो रोग का विज्ञान होता है, दोनों को जानना पड़ेगा। सिर्फ आपको पता है कि यहाँ पे ब्रेन है, यहाँ पे आपका थायराइड ग्लैंड है, वो काम नहीं चलेगा। थायराइड अगर आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो वो क्यों, तो दोनों का ज्ञान आपको रखना पड़ेगा। आपको पता ही होगा के.एस. चरक साहब जो किताब लिख रहे हैं वो डॉक्टर ही थे, तो वो तो चलिए एक एडेड एडवांटेज हो गया, लेकिन तब जाके आप मेडिकल एस्ट्रोलॉजर बन सकते हैं, बनना नहीं। अगर आपको ऐसे कुछ तकलीफ है तो दो क्रिस्टल, एक हो गया आपका बुध के लिए आप ग्रीन एवेंचुरिन, ग्रीन जेड,
वगैरह धारण कर सकते हैं। हालाँकि ये उसका डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है क्रिस्टल का, मैं जब पहले बता चुका हूँ। और शरीर में इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए सनस्टोन पहन सकते हैं। लेकिन जब तक नहीं दिखा के कभी मत पहनिएगा। जब तक दिखाने के बाद ही जो रिकमेंडेशन है उसे पहनिएगा, क्योंकि मेडिकल एस्ट्रोलॉजी जो है उसका बेस्ट रेमेडी जो है वो रत्न या रुद्राक्ष से या क्रिस्टल या रुद्राक्ष से। हालाँकि इसका आपका कर्म ही है, लेकिन ये शरीर का ऊपर का प्रभाव है। तो आप अगर रुद्राक्ष पहन रहे हैं या क्रिस्टल पहन रहे हैं तो ये ज़्यादा अच्छा रेमेडी है किसी और एस्ट्रो बेनिफिट के अलावा। चलिए, आज के लिए इतना ही। अगर महादेव ने चाहा तो और एक वीडियो के साथ बहुत जल्द आपके सामने को उपस्थित होऊंगा। आज के लिए आज्ञा दीजिए। ओम नमः शिवाय।